Hello everyone. Today I'm going to do a review of this Noise TWS. मैंने परचेस किया था आज परचेस किया था फ्लिपकार्ट से एंड इट कॉस्ट मी अराउंड 1399 और मेरे पास फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड था विद विच आई गॉट 5% डिस्काउंट. तो देवर मैनी ब्लूटूथ हेडसेट्स बट मैंने इसीलिए इसको लिया था कि मुझे 1400 में एक एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का मिल रहा है. और दूसरा फीचर जो आई रियली लाइक इज़ multi connect or dual connect. That means like you can connect your mobile phone and laptop with the same headset, this one. And I purchased this green color, so you have two, one and two written here. So here's some more kind of things, features probably. So design in India, but again this is a Chinese one. Generally Noise, they don't design. They buy things from China and they sell here, but they do have a very good customer service. मैं यही क्यों लिया है, दे आर मिक्स्ड रिव्यूज़ अवेलेबल ऑन दी यूट्यूब, बट मेरे फ्रेंड के पास भी यही है, मैंने देखा है उसका. समथिंग लाइक देयर वाज अ मैच हैपनिंग, सम काइंड ऑफ ओकेशन ग्राउंड में हो रहा था, तो बड़ा लाउड स्पीकर लगाया, गाने भी चल रहे थे उसमें, फिर भी फ़ोन पे बहुत क्लैरिटी आ रहा था उसके हेडसेट से. एंड ड्यूअल पेयर भी बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन लैपटॉप पे काम करते टाइम पे लैपटॉप भी वॉइस ऑडियो सुनना, और मीनवाइल अगर कॉल आता है तो फ़ोन पे कॉल भी लेना है, तो वो भी एक काम कर रहा था यहाँ पे. एंड इट गॉट आई थिंक 60 आवर्स ऑफ बैटरी. आई थिंक ये 6 या 8 घंटे का है, बट विद द केस इट इज़ 60 आवर्स. एंड फाइव ब्लूटूथ 5.3 या 5.4 है, वो सब मुझे पता नहीं है ऑनेस्टली स्पीकिंग. यस दे आर मैनी ब्लूटूथ TWS, बट ये मुझे 1400 में मिल रहा था चीप वाला, एंड परचेस किया ये. So let me do the unboxing. But again, ये ना open box delivery था, तो I need to share the OTP and open the box and check the content. So I'm not a regular YouTuber, but जो मैं लेता हूँ before buying something, I do lots of R&D, I collect the information. तो उसमें एक ये आया है and got some ear plugs. ये एक केबल का बॉक्स छोटा सा, ओके, टाइप सी केबल. और थोड़े स्टिकर्स, okay, and a little bit of booklet, and scan the QR code for registering the product. बस इतना ही आया था. तो मैंने सुबह से 3-4 घंटे इसको यूज़ किया है, तो I'll tell you what exactly I like, what exactly I don't like in this particular TWS. फर्स्ट एंड फोरमोस्ट ये है TWS, let's keep this aside. और ये ऐसा ओपन होता है, बहुत ही छोटा है ये. सही फॉर एग्जाम्पल कैसा बताऊँ आपको, या माई फिंगर्स, इफ़ यू टेक माई फिंगर, माई फिंगर्स आर शॉर्ट, बट अगेन उसमें भी इतना ही आता है ये. सो यू कैन से 2 फिंगर्स. बहुत ही पतला है, ईजी है पॉकेट में कैरी करने के लिए. और इसका कैप भी है ना, लिड भी अच्छा ही है, स्ट्रॉन्ग है, इट्स नॉट समथिंग लाइक लूज. सबसे बढ़िया इसका मैग्नेट्स भी है, बहुत स्ट्रॉन्ग है मैग्नेट्स, सो आप ऐसे ऐसा करें तो भी नहीं गिरता है. ओके, एंड दे आर कम्फर्टेबल. मैं 2-3 घंटे लगा के काम भी किया था घर पे, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं हुआ था. So this is the overall form factor of this TWS. And type C port. यहाँ कुछ भी okay, you got one charging LED here, ठीक है. Now when I got this particular TWS first time, इसमें एक ही काम कर रहा था, तो I thought अरे यार क्या यार ये कौन सा लेके आया मैंने. सो मैंने सोचा था रिटर्न करने के लिए, बिफोर दैट आई वांट टू चार्ज. सो चार्ज करना इज़ अ काइंड ऑफ चैलेंज है इसमें, बिकॉज ये है ना, ऐसा है कि शेप है जो नॉर्मल टाइप सी चार्ज जो एप्पल का है या मोटरोला का है वो नहीं जा रहा था ये. तो एंड इवन द केबल विच कम विद दिस TWS, वो भी आसानी से नहीं जा रहा था, प्रॉब्ली बिकॉज ये नया प्रोडक्ट है इसीलिए शायद. सो लेट मी शो यू लाइक दिस, ओके. सो यू लिटरली यू नीड टू प्रेस दिस, गट से प्रेस करना जब भी जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा. So it's not a easy kind of thing, but it's again no, you need to press a little harder, it will go inside.
तो ये मुझे पसंद नहीं आता, बिकॉज ऐसा करता हूँ तो ये डेफिनेटली वन डे और अदर डे ये टूट जाएगा अंदर से. So that's one thing. And dual pair कनेक्ट किया था. I connected my Motorola laptop as well as Motorola phone. बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है. साउंड इज़ रियली गुड. बेस उसका जो ज़्यादा है. एंड इसके साथ कुछ भी ऐप नहीं है वेरिन आई कैन कस्टमाइज दिस काइंड ऑफ थिंग. बट देर इज़ वन ऐप आई चेकड ऑन दी गूगल. नॉइस बर्ड्स लिंक समथिंग है. बट पता नहीं वो मुझे मेरे फ़ोन में इंस्टॉल किया है, बट आई अनएबल टू कनेक्ट टू दिस पर्टिकुलर थिंग. पता नहीं वो इसका या दूसरा है. बट ऑल इन ऑल बॉक्स में भी कहाँ पे भी नहीं लगा है, लगा ना यू नीड टू डाउनलोड दिस पर्टिकुलर एप्लीकेशन. सो माई फर्स्ट इम्प्रेशन जस्ट 2 to 3 hours, दिस इज़ सुपर. अच्छा है. एंड 1400 के लिए वर्ती है. एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन मैंने ये किया था कि एक ब्लूटूथ स्पीकर के पास जाके आई कॉल माई फ्रेंड. वो मेरा आवाज़ सही सुन रहा था. हाँ, ही वाज सेइंग अरे यार थोड़ा गाना बजा दूर से. इनफैक्ट आई वाज जस्ट स्टैंडिंग 3 feet अवे फ्रॉम दी ब्लूटूथ क्या बोलते हैं यार, साउंड बार. तो ठीक है, इट गॉट अराउंड 30 decibel active noise cancellation. Like it got 4 mics, environment cancellation, फलाना ढिमकाना बहुत कुछ है इसमें. सो फाइनली आई एम हैप्पी विद दिस प्रोडक्ट. अगर आपको परचेस करना है तो कर सकते हो. अगेन दिस नॉट माई थिंग. मेरे पास दूसरा है. दिस इज़ माई रियल मी 7 वाला है, 7 Pro. रिसेंटली परचेस किया है एंड इट कॉस्ट में 3200. और ये कलर माई डॉटर हैज चूजन दिस कलर, सो दैट्स द रीजन आई हैव टेकन दिस. दिस इज़ माई फेवरेट वन यार. आई थिंक रियल मी बड 7 समथिंग 7 या 7 Pro है ये. 3200 में लिया था मैं अमेजोन से. बहुत ही बढ़िया है. 52 डेसिमल का एक्टिव नॉइस कैंसलेशन. इसका नॉइस कैंसलेशन लिटरली बोल रहा हूँ ना, बहुत ही बढ़िया. आई वॉज जस्ट स्टैंडिंग नियर वन ऑफ द ओकेशन. वहाँ पे बहुत सारा गाना बज रहा था एंड आई वॉज लिसनिंग सम आर्टिकल ऑन द यूट्यूब. वो मस्त नॉइस कैंसिल कर दिया यार. इनफैक्ट बात करने के लिए दिक्कत हो रहा था वहाँ पे, बट ये नॉइस कैंसिल करके आई वॉज एबल टू हियर द आर्टिकल वेरी नाइस. I'll do a review of this particular thing later. Again, it got a dual pairing, then active noise cancellation, good battery backup, everything. This is something I 100% recommend. Thank you.